okay, let's start to understand the services. Okay, so what is services? Services will always be add new JavaScript. We will create which service we have to create? Product. PRODU. Okay, we will not create directly, we will create one folder, new folder running in a slave server. Okay, what we are going to do for segregate might be in product, we could have the multiple type of services, or services generally we can directly right click create like this also, product dash service dot js. Okay, first thing which we have to do as always, these three line, control C, control V, curly, control V, and window. What we say to this type of function? This function is anonymous function, and this is the self-invoking function. window.angular. Okay, now we have to create the service. So the syntax for this is same, app.service, same. Okay, will return, that is important, product. Okay, and then there is again the same concept is function. Okay, in function you can pass the dollar scope, you cannot pass, we can pass the $HTTP or anything you want to create here, $HTTP. Okay, you want to create this for the AJAX call, right? We want to create this for the AJAX call, so we have to create the AJAX $HTTP, we have to inject. Okay, in that particular case what we have to do, always use like this $HTTP. Okay, and then right, got it. Okay, what I am going to do here, this dot get product list. Okay, this dot get product list, and what I am going to do, I have to use the same method which he has used here. Okay, we have created $HTTP, we have created on the day, might be you are not there. Okay, so $HTTP AJAX call, you remember how in JavaScript how we do the AJAX call? We create the AJAX object. Okay, HTML, I forgot the name, XML HTTP request. Then what we say, obj dot open, we pass one parameter, first is get post. Okay, then we pass the URL. Okay, and then we pass the sync async, right? And third is dot send. Okay, that is the syntax for JavaScript. So here we don't require to write three syntax. What they are done is, you can directly put the get post directly instead of writing the create object or assigning them the first. We have to create the three line, right? Here we have to create only one line, get post, get or post. This can automatically interchangeable. If I want to do the post, I can do the post also. So currently we are doing the get only. Post will happen when we have the server side AJAX or
anything. Server side, there is API should be there. Post, we cannot do with the JSON. Normal JSON file, we cannot do the post. That's why we are using the only get method. Then there in JavaScript also, there were the on ready state change. Inside of that, we were checking the status equal to 200. Okay, that line remember. So here what they have done, they have said, okay, don't do this. First line will always be create two function. First is the success and second is for the error. So he has not mentioned for the error. Okay, error. Okay, so if any error has occurred, go to this function, otherwise go to this function. And in OBJ we get the data. Okay, that's it. We have done in by the $HTTP. We have to understand one of the most important topic in the AngularJS, which is the promises, which we'll take in next week. Okay, but the key point of the AngularJS success and the your services, also the not the you create. What we say, the call the $HTTP, the main point is you create the promises. We are going to learn the promises also in next week. So before that, you guys, I request do next the Saturday. Okay, Saturday we'll read the promises also. So before that, please do the lots of work. Study. Okay, otherwise it is always be the challenging for you. Okay. So ये JSON file कहाँ से मिली? मतलब बनाई है कुछ JSON file we have created. Okay. So you have not even seen the video which I have given. You have not come. So you have not seen the video also. इसलिए feature product का वो बना. उसमें ID है, name है, original file, this complete file. तो कितना सकते हैं? Let it be. Okay. So this is the service which we have created, okay, now, right? Okay, so this is not the okay, so now just think that whenever you do the AJAX call, now this is the biggest challenge which we have now, which will occur with the AJAX, okay, when we create the services, okay? Here I cannot write this functionality because this feature proc and this is not here, right? This is not the feature product and the recommended item is part of component. Feature product and recommended items are part of what? But this is the only data. How I can, okay, I will tell you the real time challenge. Okay, this is asynchronous, always be. Asynchronous, you understand, guys? How you will pass this data to your component? एक समझ ले, एक function लिखा है, इस यहाँ से हमारा data component को कैसे pass कर सकते हो? यहाँ पे कुछ return लिखना पड़ेगा, कहाँ लिखूँ return? सर्विस के अंदर ही लिखना पड़े नहीं, वो तो सर्विस तो इस गेट प्रोडक्ट फंक्शन को कॉल करेगी, ये फंक्शन बनाया ना, वो तो इसको कॉल करेगी। मैं यहाँ पे रिटर्न का लिखूं, यहाँ लिखूं और मैं क्या चीज रिटर्न करूं? या मैं यहाँ पे लिखूं, वहां पे तो आपका हो गया था क्योंकि आपका है ना कंपोनेंट में वो बाइंड, जब भी आता था वो बाइंड कर देता था। यहाँ पे लिखूं मैं रिटर्न, यहाँ पे लेकिन यहाँ पे रिटर्न कभी लिख ही नहीं सकते हम लोग फंक्शन में, क्योंकि ये ना एसिंक है। सपोज एक ही होता, अभी दो की भी बात मत करो, मेरा एक ही डेटा होता ना, तो भी आप यहाँ पे नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि मेरा है ना, जब एजेक्स कॉल होता है ना, तो हमेशा एसिंक रहता है। एसिंक होता है ना, तो आगे बढ़ जाता है और बाद में ये कॉल बैक फंक्शन होता है। तो इस पर्टिकुलर चीज के लिए आप क्या करते हो? ये चैलेंज आपको समझना है। आपने कभी एजेक्स कॉल किया है जावास्क्रिप्ट में ब्लैंक, उसमें आप कभी रिटर्न कर सकते हो एजेक्स कॉल का एक फंक्शन बना के?
इसको तो ऐसे यूज नहीं करूंगा, मैं इसको सिंपल कंट्रोल जेड मैं इसको कमेंट करके रखता हूँ। मैं कैसे यूज करूंगा, यहाँ पे कोई सर्विस का ऑब्जेक्ट होगा सर्विस, ओके मैं यहाँ पे कॉमा सर्विस लिख देता हूँ, मेरा नाम क्या है, प्रोडक्ट सर्विस ओके प्रोडक्ट सर्विस लिखते तो समझ। हाँ मैं भी वही करने वाला था, प्रोडक्ट सर्विस ठीक है ना, प्रोडक्ट सर्विस जावास्क्रिप्ट नेम में तो हम लोग डायरेक्टली ऐसे लिख सकते हैं, कंट्रोल जेड कंट्रोल सी कंट्रोल एस कंट्रोल बी ओके लेट्स डू इट के ना, हम देखते हैं कि क्या होता है। मैं ऐसे है ना रिटर्न करता हूँ आपका ऑब्जेक्ट, इसको कॉल करते हैं और देखते हैं कि हमारा होता क्या है। ये कॉल होता है और मैं इसको रिटर्न करता हूँ, यहाँ से रिटर्न करूँ एक ही ऑब्जेक्ट रिटर्न करता हूँ, दो रहते तो बाद में देखेंगे ना दो का, पहले एक भी रिटर्न हो पाता है कि नहीं देखते हैं, ठीक है ना। और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, प्रोडक्ट सर्विस में कंट्रोल सी उस फंक्शन को मैं कॉल करता हूँ, डॉट गेट क्या है ये गेट प्रोडक्ट लिस्ट, ठीक है। और मैं इसको असाइन करता हूँ टर्मिनेट वेर वेर ए इक्वल टू, जस्ट डमी बना रहे हैं हम लोग उसको हटा देंगे, वेर अलर्ट ए, ठीक है ना। अभी मैं प्रोडक्ट सर्विस को मैं इंजेक्ट कर देता हूँ, जावास्क्रिप्ट में मैंने जावास्क्रिप्ट नहीं, मैंने तेरे तुम लोगों की क्लास में ना वी हैव सीन द हाउ टू क्रिएट आवर ओन प्रॉमिसेस आल्सो, लेकिन वो इतना फास्ट हुआ हमारे क्लास नहीं तेमा, तुम इनका प्रोजेक्ट बहुत जल्दी में आने वाला था सर। नहीं आपके पास भी थोड़ा बैंडविड्थ वो प्रोजेक्ट भी था आपके पास, देखो इंटरनेट का तो हाँ तब मेरे पास एक टाइट था उसके लिए, ठीक है ना। मैं कंट्रोल आर करता हूँ इसको, तो अभी क्या हो रहा है, अभी तो ये डेटा क्यों आ रहा है, ये आना ही नहीं चाहिए, कैश क्लियर क्लीन है ओके तो अभी क्या होगा ना, ये सबसे बड़ा चैलेंज है। तेरे पास वो वीडियो तो है ना जिसमें मैंने ये किया था, नहीं सर्विसेज नहीं प्रॉमिसेस का सिखाया था, मेरे को वापस लाके देना, मेरे पास वैसे मेरे पास भी होगा लिखा, वी हैव क्रिएटेड आवर ओन प्रॉमिसेस इन दैट बैच कि मैं प्रॉमिसेस, तो हम लोग वो भी देख पहले हम लोग इनका प्रॉमिस समझेंगे फिर अपना भी बनाने का आप लोग ट्राई करो, क्योंकि आप लोगों को पता है कि इतने आपको नहीं है, आप दोनों को तो इतने लेवल का आना चाहिए कि ना यू कैन क्रिएट दीज ऑल थिंग्स बाय योर ओन एंगुलर। जैसे ये देखो अभी क्या आउटपुट आया, मैंने वहां पे क्या लिखा था, तो ये क्लियर करने से नहीं होता क्या, मतलब क्लियर के बिना नहीं वो पकड़ के रखता है, एंगुलर जेस वो जबरदस्त कैशिंग होती है, एंगुलर जेस में हर चीज कैश होती है अलर्ट को, एक टूल ला देना क्लिक एंड क्लीन वाला, टू आया और टू को कॉल कर लिया उसने, इस सर्विस को कॉल किया है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसको कॉल वो अनडिफाइंड है जबकि मैंने यहाँ पे रिटर्न लिखा है, क्यों, क्योंकि है ना क्या होता है ना जब भी मेरा एजेक्स कॉल होता है ना तो वो एसिंक रहता है, वो तो तुरंत आगे बढ़ जाएगा ये लाइन लिख के, ठीक है ना, उसको कोई मीनिंग नहीं, वो आगे बढ़ जाएगा ये लाइन लिख के, वो वेट नहीं करेगा जब तक ये पूरा, और वो तो यहाँ से निकल गया तो अनडिफाइंड आ जाएगा, आ रहा है नहीं उसको मतलब वो आगे बढ़ जाएगा, वो आगे बढ़ जाएगा, ये ना एसिंक का एजेक्स में भी ऐसा ही होता था, लेकिन आपको इतने जल्दी समझ में नहीं आता,
यहाँ पे आपको वो विजुलाइज होगा कि मेरा कभी है ना आगे हम लोग ऐसे लिख ही नहीं सकते सर्विसेज, तो भी मेरे को अलग चीज जगह पे लेके ही जाना है, देन व्हाट आई कैन डू इज सो उसी के लिए मेजरली उन्होंने निकाला प्रोमिसेस, और जो हम लोग आगे की बैच में पढ़ेंगे कि मेरा हम लोग यहाँ से रिटर्न कर दें भैया कि आपको क्या करना है वो आप देख लो, क्लाइंट देख ले, तो मेरे को वैसे भी इससे क्या मिलेंगे कि मेरे को रिटर्न करना है उसको, तो मैं हमेशा जब भी कॉल लिखता हूँ ना RETURN रिटर्न ऐसा लिखना, ठीक है ना। और इसको अलर्ट को मैं क्या करूंगा, गेट दिस गेट प्रोडक्ट प्लीज, ओके मैं यहाँ पे फिर से जाऊंगा ठीक है, मैं यहाँ पे क्या करूंगा इसको अनकमेंट करूंगा, यहाँ का कोड तो मैं ऐसा का ऐसा ही लिखूंगा, लेकिन मैं सिर्फ ये लाइन हटा के आगे का कोड सेम टू सेम लिखूंगा। That's the key. क्यों? क्योंकि अभी आपको नहीं पता वो प्रोडक्ट लिस्ट कैसे आ रही है, लेकिन अगर अंदर का कोड सक्सेसफुली कॉल हो रहा है तो आपको क्या करना है वो आपको पता है। तो कभी भी है ना सर्विस में ना आप कभी भी आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है ना रिटर्न करना चाहे रिटर्न कर सकते हो, या फिर आप है ना प्रॉमिस भी रिटर्न कर सकते हो। तो हमको यहाँ पे इस प्रकार से ये कोड लिखना है, और अभी आपका कोड इस प्रॉपरली रन करेगा जैसा पहले रन हो रहा था कंट्रोल आर। अभी ये डेटा क्यों नहीं आ रहा, ओके डेटा नहीं आ रहा ना, तो अभी मेरा टू कॉल हुआ और टू के बाद मेरा पूरा डेटा आ गया। मैंने क्या किया वहां से, मैंने ना एक्चुअली एजेक्स मारा, जो एजेक्स जो मेरा ये है ना जेसन, ओके जे कहाँ गया मेरा प्रोडक्ट सर्विस, जो मेरा ये गेट है ना गेट रिटर्न द प्रॉमिस जो डायरेक्टली रिटर्न कर देता है प्रॉमिस, ओके वो एक फंक्शन है गेट प्रोडक्ट लिस्ट का एक फंक्शन है, गेट हमने एजेक्स मारा इसके हमने, हाँ और इसके अंदर मैंने डॉलर एचटीटीपी गेट कॉल किया है, गेट हमारा प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, ठीक है ना। तो इसलिए मैं यहाँ पे डॉट देन लगा के सक्सेस और फेल्यूअर लिख रहा था, तो मैंने क्या किया कि जो वो रिटर्न कर रहा है ना वो इंटरनली उसमें भी ऐसा ही होता है कि वो एसिंक होता है, लेकिन उसने उसके लिए क्या किया प्रॉमिस लिखा, तो मैं भी यहाँ से प्रॉमिस को रिटर्न कर देता हूँ जो भी प्रॉमिस आ रहा है, और जो मेरा क्लाइंट है जो कंज्यूमर है वो हैंडल कर ले कि जो सक्सेस और फेल्यूअर पे क्या होना है। और ये फंक्शन तो मैंने वहां पर कॉल किया मेरे कंपोनेंट में, तो वो दिखाएंगे इधर मैंने कंपोनेंट में हमने डायरेक्टली एक लाइन का ही कॉल किया, मैंने सिर्फ इतना ही लिखा, आगे का तो कोड वैसा का वैसा जो तेरा था वैसा का। ये सर्विस का नाम लिया फिर डॉट फंक्शन देन देन में मैंने एक ये पैरामीटर पास किया ओबीजे और उसने दिस करके उसने वहां पर एजेक्स का एजेक्स कॉल किया रिटर्न किया है और यहां पर उसको गेट कर दिया करके, मतलब प्रोडक्ट सर्विस जो आपने यहां पर बनाया है सेम वहां पर बनाया प्लस गेट प्रोडक्ट लिस्ट, वो जब वो गेट प्रोडक्ट लिस्ट वहां पर जाएगा तो ऑटोमेटिकली उसको वहां पर वो यूआरएल मिल जा रहा है, तो वहां से डेटा उठा के पुट कर देगा, बस यही करना। इसके पीछे का सीन जो है ना वो हम लोग नेक्स्ट वीक में पढ़ेंगे कि इंटरनली होता क्या क्या है, ठीक है ना। एजेक्स कॉल तो आपको आता ही, आगे प्रॉमिसेस कैसे काम करते हैं वो लोग, वो चीज हम लोग नेक्स्ट वीक में पढ़ेंगे। तो ये काइंड ऑफ प्रॉमिस ही हमने लिखा है, ये प्रॉमिस है जो आपने रिटर्न ही डायरेक्ट गेट को कर दिया वहां पर, वो प्रॉमिस रिटर्न कर रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। और इसी चीज को आप बोलते हैं सब्सक्राइब भी बोलते हैं लोग कुछ लोग, तो कंफ्यूज मत हो जाना, कुछ लोग एक्चुअली एंगुलर जेस ने इसका नाम प्रॉमिस ही रखा है, लेकिन कुछ लोग उसको है ना सब्सक्राइब भी बोलते हैं कि मैं इस सर्विस को सब्सक्राइब कर दिया, जब भी आउटपुट आएगा तो मैं यहाँ पे काम कर दूंगा। तो इंटरव्यू में लोग इस प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, राइट। इंटरव्यू में बहुत सारी चीजें पूछी जाती हैं, तो आपके लिए लेकिन इतने लेवल पे नहीं, आप दोनों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये डॉलर क्यू, मतलब प्रॉमिस और ये क्या नाम है सर्विसेज के कंसेप्ट। आपसे कोई ये नहीं पूछेगा कि बताओ मेरे को डॉलर क्यू का डॉलर एचटीटीपी डॉट गेट का सिंटैक्स क्या है, नो वन इज गोइंग टू आस्क यू दैट क्वेश्चन, नो वन इज गोइंग टू आस्क यू द क्वेश्चन बताओ कि मेरे को कंपोनेंट का सिंटैक्स क्या है, फिल्टर का सिंटैक्स क्या है, नो वन विल आस्क। आपका भी 8 साल का एक्सपीरियंस है ना, तो है ना एवरीवन व्हाट एवरीवन विल आस्क
Why you will do the create the services? What is the reasoning to create the services? Okay, this type of conceptual question will ask. So आपको जो coding है, जो आपको जो लिखना है, वो तो आप ना W3C से भी देख सकते थे और आपको आ भी जाता, ठीक है ना? लेकिन ये जो ये concept है, that is the we are teaching here. ठीक है ना? आपको इन concept, आपके level पे आपको ये concept बिल्कुल दिमाग में बिठा लेने कि भैया मैं कभी भी इसमें इन कंसेप्ट पे के ऊपर डगमगाऊ नहीं. मेन आपके लिए कंसेप्ट ही है. कोई आपके लिए कोई वो नहीं पूछेगा कोडिंग, आपको कोई कंसेप्ट नहीं पूछेगा, आपको कोडिंग रटना है, कोड रटना है कि भैया वो पूछेगा कि लिख के दिखा मेरे को नोटपैड पे कंपोनेंट का कोड. दिस इज द डिफरेंस बिटवीन योर इंटरव्यू एंड हिज इंटरव्यू, डियर इंटरव्यू. आपको ऐसा लिखना पड़ेगा कि एफ डॉट कंपोनेंट, इसमें पैरेललली ये दो पैरामीटर होते हैं, फर्स्ट में नाम देता हूँ, सेकंड में फंक्शन लिखता हूँ, फिल्टर में क्या करता हूँ. ये आपको कोड लिखवाएगा, कोड ही लिखवाएगा, वो कोड लिखवाएगा. मशीन टेस्ट होगी, मशीन टेस्ट भी हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन इनके लेवल पे रेयरली मशीन टेस्ट होगी और रेयरली हमारा ये भी होगा, क्या नाम है, कोई कोड के बारे में इतना डिप में नहीं जाता. रेयरली कुछ लोग अगर बेसिक स्टार्ट करने के लिए कर दें तो कर दें, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि कभी इतने रेयर जाएंगे, क्योंकि इनके लेवल पे भी हजार इंटरव्यू क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है ना? तो वो लोग हमेशा कंसेप्चुअली समझने की कोशिश करेंगे. तो आपको बिल्कुल अच्छे से कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, कहाँ क्या इश्यू था, क्या रीजनिंग थी, ठीक है ना? तो सर वो एरर वाला पार्ट कहाँ पर आएगा? एरर वाला पार्ट उधर ही आएगा क्या, सर्विस में? नहीं नहीं, यहाँ पे तेरे को यहाँ पे ही लिखना है, तेरे को क्लाइंट का ही, क्लाइंट को ही लिखना है वो कि भैया मेरे को एरर आई तो क्या करना है. तेरे को उससे क्या कर, सर्विस को उससे क्या करना है कि तुम देख एरर आई तो सर्विस क्या करेगी? सर्विस कुछ नहीं करेगी. तुमको वो एरर कैसे शो करना है, तो तुम बीच वाले मिडिल लेयर को हैंडल करना है ना कि वो HTML को सर्विस एरर कैसे दिखाना चाहता है, अलर्ट से दिखाना चाहता है या फिर उसको मैसेज में दिखाना चाहता है. ये सर्विस का कोई रिलेशन नहीं है. सर्विस तो बता देगी कि एरर आ गया, वो कोड कहाँ लिखा जाएगा? कंपोनेंट में. ये तू यहाँ पे नहीं लिख सकता. किस तो जनरली हम इसमें क्या लिखेंगे कि अभी ये लिखेंगे और फेल्ड और समथिंग ऐसे का. Bind this. अगर तेरे को error, alert वगैरह कुछ दिखाना है तो alert वगैरह दिखा दे, जो भी तुम्हारी requirement होगी. वैसे तो error आनी नहीं चाहिए ना technically, लेकिन error आई तो भी हम लोग handle करके रखते हैं. There is issue in server. Please try again after some time. या तो अलर्ट दिखा दे या कोई मैसेज यूआई पे दिखा दे पॉपअप के तेरे से, ठीक है ना? बूटस्ट्रैप वगैरह का यूज करके ये समझना है. अब मैं इसको कभी भी यहाँ पे डॉलर HTTP यूज नहीं होगा. यहाँ पे क्या होगा, तुमने इंजेक्टर बनाया ही नहीं है इसमें. मैंने बताया था कि इंजेक्टर के बगैर ये नहीं बनाना कोड. I can write like this also. I will explain you multiple way. So I can write like this also. Product services. This is also one way to inject that. अगर वैसा नहीं लिखना है तो ऐसा भी लिख सकते हो. या फिर एक और तरीका मैंने बताया था इन लोगों को कि डॉलर इंजेक्टर. तो कमेंट करके क्या फंक्शन का नाम डॉट डॉलर इंजेक्टर, ठीक है ना? ये भी हमेशा एरर रहता है. इंजेक्टर, ठीक है ना? ये भी हमेशा एरर रहता है. आप अपन ऐसे इसको डाल सकते हैं, ठीक है ना? यहाँ पे भी डाल सकते हैं, यहाँ पे भी लिख सकते हैं. यहाँ पे जो लिखा था वो तो लिखा ही था, लेकिन वो मिनिमिफिकेशन में पड़ रहा था. सर्विस को इंजेक्ट किया है यहाँ पर, बराबर ना? सर्विस को इंजेक्ट किया है हमने, ठीक है ना? और कोई चैलेंज है सर्विस में?
सर एवरी टाइम सिर्फ एक यूआरएल रिक्वेस्ट एजेक्स का जो कॉल जाता है सिर्फ उतना ही अपना सर्विस का नहीं ना पहली बात आपने फिर से वही बात की बिजनेस लॉजिक भी वहां पे आएगा यहां पे तो बिजनेस लॉजिक भी आएगा यहां पे मैं ना क्या करूंगा मैं वही जो अभी हम लोग आगे कॉन्सेप्ट सीखेंगे ना उसमें हम लोग सीखेंगे गेट में तो हमारा इतना ही होगा सपोज मैं बोलता हूँ इसको मेरा सेव प्रोडक्ट होता ओके और सेव प्रोडक्ट में मेरा फिर इसके बाद जितना भी क्रेड ऑपरेशन जो भी है हमारा फिर वो पूरा का पूरा सर्विसेज में ऐड अपडेट पोस्ट अपडेट सब यहाँ पे आएंगे अगर आपको सपोज है ना ऐड टू कार्ट करूंगा तो यहाँ पर आएगा लॉजिक हाँ कि उनका जो रेशियो है या आपको ये कॉल करना है शॉपिंग में दोनों में दो करने के देखो प्रोडक्ट को जब मैं दो प्रोडक्ट को ऐड कर रहा हूँ ना तो ये सिर्फ है ना दो प्रोडक्ट को ऐड करना नहीं होता मेरे को ये लॉजिक लिखना है कि मेरा अगर 100 रुपए से ज्यादा निकल गया तो ऑटोमेटिकली 10% डिस्काउंट भी मिल जाएगा कहाँ लिखोगे आप वो सर्विस में लिखोगे तो वहां पे होगा ऐड प्रोडक्ट करके जिसमें आपका ये सारी कैलकुलेशन सारी लिखी होंगी प्राइसिंग वगैरह की ये समझना बहुत मुश्किल है आई नो आप लोग पहले बेसिक ही स्टार्ट करो आपका वही नहीं हुआ और आपको भी ये इतने जल्दी है ना इस चीज पे मास्टरी करना बहुत मुश्किल है This dot add product बोलता हूँ मैं add product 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 equal to function okay और मैं यहाँ पे बनाता हूँ PROD प्रोड ठीक है ना तो है ना यहाँ पे ना मैं क्या करूंगा कि मैंने जैसे ही ऐड प्रोडक्ट किया मैं सारे जितने भी अभी तक प्रोडक्ट ऐड हैं ओके उनका मैं उनको मैं उठाऊंगा और उनका ऊपर मैं कैलकुलेशन करूंगा भैया क्योंकि मेरा एक प्रोडक्ट ऐड होने से मेरा प्राइसिंग चेंज हो जाता है मेरा प्राइसिंग क्या हो जाना चाहिए मेरा 100 से ज्यादा होता है तो मेरा 105 हुआ तो आपको ऑटोमेटिकली 10% डिस्काउंट देना है मेरे को तो मेरा तब लग जाएगा या किसी ने रिमूव कर दिया तो मेरे को डिस्काउंट रोल बैक भी करना है तो वो लॉजिक कहाँ होगा वो हर पेज पे नहीं होगा क्योंकि मेरा पेज तो 5 जगह से रिमूव हो सकता है अब प्रोडक्ट 5 जगह एक ही वेबसाइट में 5 जगह होते हैं जहाँ पे आपके ना प्रोडक्ट रिमूव कर दो या कम ज्यादा कर दो आपका चेकआउट पे होता है आपका जब आप ना एक ग्रिड में दिखाते हैं उस समय भी क्रॉस कर सकते हो क्वांटिटी कम कर सकते हो बहुत सारी जगह आपने देखी होगी एक ही साइट पे हर जगह पे मैं वो लॉजिक नहीं लिखूंगा वो लॉजिक कहाँ लिखूंगा प्राइसिंग का सब यहाँ पे लिखूंगा सर्विसेज में तो मैं किसी भी पेज पे ट्रैवर्स करूंगा मुझे वो ऑब्जेक्ट मिलेगा मिलेगा सर्विस तो मिलेगा ही और सर्विस इज द सिंगल टन मतलब इसका है ना दूसरा ऑब्जेक्ट नहीं बनता तो मतलब क्या होता है ना जैसे मेरे को है ना प्रोडक्ट लिस्ट बनानी थी तो मैं क्या करूंगा ना दिस डॉट एक प्रोडक्ट लिस्ट भी बना लेता हूँ मैं अभी यहाँ पे दिस डॉट प्रोडक्ट लिस्ट की जगह PROD प्रोडक्ट लिस्ट ओके और मैं हमेशा अगर प्रोडक्ट लिस्ट जो मैं ऐड कर रहा हूँ ना मैं इस प्रोडक्ट लिस्ट में ऐड करते जाऊंगा या इससे रिमूव करूंगा और ये सर्विस के अंदर का एक इंटीग्रल पार्ट हो सकता है जो भी एडिशन होगा वो होगा सर्विस इस प्रोडक्ट लिस्ट में होगा मतलब अगर मैंने किसी भी एक ऐड कार्ट किया तूने तो इस प्रोडक्ट लिस्ट में वो ऐड कार्ट चला जाएगा ऐड मतलब प्रोडक्ट ये प्रोडक्ट मतलब वो नहीं है कि हम लोग सर्वर साइड पे क्रिएट प्रोडक्ट कर रहे हैं क्रिएट प्रोडक्ट इज डिफरेंट ऐड प्रोडक्ट इज डिफरेंट तो मैं क्या करूंगा इसमें ऐड कर दूंगा जो भी तेरे प्रोडक्ट सिलेक्टेड है ना मैं इसमें ऐड कर दूंगा तो जब ये लोग अभी इसको आगे बढ़ाएंगे ना तो तेरे को करना क्या है मैं ऐड प्रोडक्ट करता हूँ ओके अभी मैं इनको ये टास्क देता हूँ ऐड प्रोडक्ट में तेरे को क्या करना है वहां से जो भी प्रोडक्ट कैलकुलेट हुआ ना डॉट पुश वहां पे ना ये प्रॉड डाल दे ठीक है ये काम किया तूने उसके बाद है ना जितने प्रोडक्ट हैं उसका जो प्राइस कॉलम है उसको कैलकुलेट करके ना यहाँ पे दिखाओ नेक्स्ट लेवल पे कार्ट में कार्ट के बगल में दिखा दो या यहाँ पे टोटल प्राइस अभी यहाँ पे है ना प्राइस का एक
कहीं ना बड़े में दिखा दो टोटल प्राइस, और ये लॉजिक लिखो अपने आप ही आपको बताए सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएंगे। ये आपके साथ भी शेयर है अभी, ठीक है ना। सेम यही करना कि आपको ना ऐड प्रोडक्ट करना, ऐड ऐड टू कार्ट करना। जैसे ही आपके ना चार अगर प्रोडक्ट ऐड है आपके, तो इसका मीनिंग है कि आपको 10% डिस्काउंट देना है, और अगर तीन है ना तो आपका इसका मीनिंग है कि आपको कोई डिस्काउंट नहीं देना, अगर सात है तो आपको ना 25% डिस्काउंट दे देना। ये लॉजिक, और जो भी डिस्काउंटेड प्राइस आएगा टोटल का वो यहाँ पे रखो, और एक पेज बनाओ जहां से आप रिमूव प्रोडक्ट भी कर सको। यहाँ पे एक ऐड कार्ड के नीचे एक ड्रॉप डाउन आना चाहिए और उसके अंदर रिमूव का, तो हेपन करत रांगे ने ना टीएफएस पे ना शेयर कर, आज गेटअप पे करके शेयर करो, तो आपको ना पता है कि सर्विस, एवरीथिंग अबाउट सर्विस समझ में आ जाएगा कि हमने सर्विस क्यों किया। एक ऐसा लॉजिक फुल फ्लेज बना दोगे ना तो समझ में आ जाएगा, अगर नहीं बनाओगे ना थ्योरी समझोगे नहीं आएगा। एक क्या करना है आपको, पहले तो तेरे को तो अभी डायरेक्टिव से ही स्टार्ट करना, डायरेक्टिव बनाना। तुम लोग है ना दोनों कभी भी इस प्रोजेक्ट को छुओ ही मत, ठीक है ना। आई विल हेल्प यू टू क्रिएट द वेरी सिंपल प्रोजेक्ट जिसमें आपको समझ में आ जाएगा, इतना ऐसा जेजी क्रेजी प्रोजेक्ट में इनको बहुत डिफिकल्ट है। पर ये ऐसी है ना सर, इसमें वो सिंपल में तो समझ में नहीं आता, हमारा सिंपल में तो मेरे को तो क्या वो खत्म हो गया, समझ में नहीं आया। ये इसमें एटलीस्ट थोड़ा ना ऐसा इंटरेस्ट रहता है, लेवल अलग है ना सर, लीड तेरा लेवल अलग है, वरना मैं भी एसोसिएट थोड़ा लीड की नहीं है। मेरे साथ में 3 साल की एक्सपीरियंस वाली बंदी काम करती है नेक्स्ट है, एंड वो बहुत उसको आता है, बहुत ज्यादा आता है, तो वो उसके मेरे को नहीं लगता उसका फर्क पड़ता है, एक्सपीरियंस का फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ना जिसने जिस काम में अभी तक का फर्क पड़ता है, आप प्रैक्टिस बोल सकते हो किसने किस हिसाब से प्रैक्टिस करी उसका फर्क पड़ता है। ऑफ कोर्स प्रैक्टिस, हमारे क्लास में सर ने हमको सब प्रॉमिस, पर ये कभी विजुअलाइज होता ही नहीं है ना, ये एवरीथिंग इज अबाउट विजुअलाइजेशन, इवन आफ्टर कोडिंग भी तो विजुअलाइजेशन ही है ना, ये आप नहीं करोगे मैथ्स क्या बोलते हैं, लेकिन मैथ इज ऑल अबाउट विजुअलाइजेशन, वो ध्यान में नहीं आएगा, मैपिंग ही नहीं हो जाएगी। रेसिपी करो, रेसिपी करो, हमारा तो अभी इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि है ना, चलो तुम इसी प्रोजेक्ट में इन लोगों ने जो कोड लिया है उसी को ही थोड़ा और चेंज करो, इसने सर करके देखा ना, करके देखो ना, और तू तो इनके ऑफिस में है, तू तो इनके बगल में जाके बैठ जाया करना, तेरे को वैसे भी काम नहीं है, नहीं तो मेरे को तो पता है ना, तो इसके बगल में बैठ के काम कर लिया करना, चार जो एंगलों में प्रोजेक्ट मिले ना वो भी करा देगा। और नहीं, और मैं बता रहा हूँ, एक बार लाइफ में तूने ना 16 घंटे बाद में लेंगे हम लोग, बाद में नहीं सब भी लेंगे, डोंट वरी, अभी है ना, अभी एक सेकेंड ना, अभी हम लोग यहाँ पे चालू करते हैं। यहाँ पे ना सबसे इम्पोर्टेंट क्या है ना, यहाँ पे अभी मैं एक डिश बनाता हूँ, डिश में बना के मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू क्रिएट द कॉल मी, ओके, ऐड प्रोडक्ट पर, ऐड, ओ सॉरी, ऐड प्रोडक्ट, ऐड PRODUCT, ऐड प्रोडक्ट स्मॉल, राइट, ADDPRODUCT, ऐड प्रोडक्ट इक्वल टू FUNCTIN फंक्शन, ओके, और मेरे को यहाँ पे OBJ चाहिए, OBJ जो भी प्रोडक्ट चाहिए वो चाहिए। अब मेरे को यहाँ पे अलर्ट करना है, ओके, अलर्ट वन, मैं जब भी मैं अलर्ट पे क्लिक करूं मैं अलर्ट वन करूंगा, तो ऐड प्रोडक्ट अब मैं कहां पे ऐड करूं, यहां पे पुश डायरेक्टिव पे, इसका कंपोनेंट का ये डायरेक्टिव पे करूं, लेट्स सी, ये वाला कंपोनेंट में इतना बड़ा कंपोनेंट बना है, यू शुड ट्राई टू एलिमिनेट दैट HTML, ये कोई भी कंपोनेंट का भी HTML 10 लाइन से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये टैब वाला नहीं है, अभी क्या है ना, बीच वाला सेक्शन ऐसी, ये भी रिप्लेस हो जाएगा, मैंने बोला था ना, हाँ, वो बीच में टैब है, ठीक है, ऊपर और नीचे में है वो, ठीक है, चलेगा। अभी बताओ मेरे को यहाँ पे मैं कहाँ से करूँ इसको, डायरेक्टिव में जाना पड़ेगा, कौन सी, नीचे, ओके, और मैं इस पे लिखूं कि इस पे, ए पे लिखूं,
एनजी डैश क्लिक ओके, यहाँ पे मैं लिखता हूँ एड प्रोडक्ट, ठीक है, लेट सी दैट, कंट्रोल आर, क्या हुआ सर, कैश में हुआ, वो हैश का इशू करेगा क्या, करते हैं उसमें तो बहुत, उसमें वॉइड लिखी है, वॉइड लिखते, मैं इसको है ना इसी इस पे डाल देता हूँ, एनजी कार्ड पे हैश हटा देता हूँ मैं, वॉइड लिख देता हूँ, वी ओ आई डी वॉइड जी, ओके ठीक है, कंट्रोल आर, अभी भी हैश क्यों ऐड हो रहा है, और कोई है क्या ये, एक मिनट सर नीचे जाइए तो उसी कोड के नीचे डायरेक्टर में, दो बार तो नहीं लिखा है ना इसमें, एनिमेशन में कर सर, यहाँ पर दो बार लिखो नहीं, प्रोडक्ट वन वाले में ओवरले, हाँ सर ओवरले वाला जो है ना उसमें आप करके देखिए कहाँ पे ये, हाँ ये ऐड टू कार्ड वाला, ये वाला, हाँ यहाँ ठीक है ना, और इसमें वॉइड भी कंट्रोलर ओके, तो अभी क्या करूं मैं, ऐड टू कार्ट पर क्लिक करूं, वॉइड जीरो गया रिलेटेड भी एचआर ये जावास्क्रिप्ट लिखना पड़ेगा क्या, कंट्रोलर क्या हो रहा है सर, ये देखिए क्या है कंसोल, कंसोल में देखना, अभी यहाँ से आपके ना थोड़े थोड़े कॉम्प्लेक्स कंसेप्ट चालू होने वाले रीलोड, ठीक है ना, अभी मेरा कुछ भी एरर भी नहीं आ रहा, तो आपका क्यों कॉल नहीं हो रहा, ये आपने ऐड टू कार्ट का फंक्शन जब इतना बनाया तो ट्राई भी नहीं किया घर पे सर, अभी तो हम लोग वहाँ HTML डायरेक्टिव भी बनाया, अभी बोल रहे हो स्लो स्लो जाओ फिर, हाँ ठीक है चलेगा, डाउनलोड नहीं, वो डाउनलोड करने से अपने को ऐड टू कार्ड है, इसका बोलने का मतलब फंक्शनलिटी डजंट मैटर है, 10 साल से इसी का था, आगे आगे के 10 साल भी शायद इसी का रहने वाला, ठीक है, तो अभी है ना सर मुझे कुछ नहीं समझ में, मैं इतना दूर से आया सर मुझे सीखो, मेरा वीडियो भी ना है नहीं सर, क्यों नहीं कॉल हो रहा, उसको बाइंड क्यों नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो, क्योंकि कंपोनेंट एक अलग टॉपिक है, डायरेक्टिव उसके इनसाइड है, ओके तो आपका वो है ना ऐसे डायरेक्टली कॉल नहीं हो सकता, तो अगर मेरे को कोई फंक्शन उसमें कॉल कराना होता है ना, तो मेरे को उसके लिए क्या एक तरीका होता है, डायरेक्टिव का है इसका डॉलर जेस ओके, और मैं यहाँ पे बोलता हूँ एट प्रोडक्ट PRODUCT प्रोडक्ट कॉलन एंड, ठीक है ना, क्यों आ रहा है एंड, एंड इज फॉर द फंक्शन बाइंडिंग, जैसे अभी तक वी आर यूजिंग द वन वे बाइंडिंग टू वे बाइंडिंग, अभी ये किसके लिए हो गया, फंक्शन बाइंडिंग, कि मैं इसको असाइन करूंगा तो उसका जो फंक्शन होगा वो इसमें कॉल हो जाएगा एनजी क्लिक में, ओके ये हम लोग है ना पुराना तरीका, हम लोग इस तरीके से भी लिख सकते थे कि मैं पुराने तरीके के लिए, लेकिन है ना इसमें अभी यहाँ से एक है ना चैलेंज चालू होता है, तो उसके लिए हमको ना हमेशा इस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए ना हमको सबसे पहले ना कंट्रोलर बनाना पड़ता है, हमको क्या बनाना पड़ता है, कंट्रोलर, क्या हम लोग इसको हैंडल कैसे करें, ठीक है ना, तो अभी इन चीजों के लिए मेरे को अभी आगे बनाना पड़ेगा कंट्रोलर, आपने तो बोला था कि इसमें कंट्रोलर बहुत रेयर कंडीशन में है, यही एक रेयर कंडीशन है, ये तो बहुत कॉमन है, नहीं नहीं ये रेयर है, डायरेक्टिव में हर जगह तो कोई भी कॉमन प्रोग्राम में ये तो रेयर में है, हां तो तू इसमें डायरेक्टिव में डालेगा फिर कंट्रोलर यहां पे, ठीक है ना,
तो यहाँ पे तेरे को है ना कंट्रोलर बनाना पड़ेगा। नहीं इससे ये वो रेयर कंडीशन है जो बहुत कॉमन है। नहीं अभी तू देखते रह से। ये तेरे को अभी है ना इस प्रोजेक्ट के लिए ऐसा लग रहा है कि ये बहुत कॉमन है। When you will do the multiple type of projects ना तो तेरे को दिखेगा कि जब तू 10 डायरेक्टिव्स बनाता है ना उसमें सिर्फ दो ही जगह तेरे आपको है ना कंट्रोलर की जरूरत पड़ती है। तेरे को एक्चुअली तू इतने प्रकार के डायरेक्टिव बनाएगा ना तो उसमें तेरे को ये ऐड का ऐड बटन आपके इसमें कितनी जगह आएगा कुछ सोचो कितनी जगह पे आता है आपकी जगह आपके प्रोजेक्ट में प्रोडक्ट में आता है इसी इसमें आ रहा है तू अगर मेरे को किसी इसको ऐड करना है नए रिकॉर्ड पे ऐड करना है नया एम्प्लॉय रिकॉर्ड ऐड करना है तो उसमें मेरा आ सकता है तो नया एम्प्लॉय रिपोर्ट जब तू एम्प्लॉय रिकॉर्ड वगैरह बनाता है ना तो उसको तू डायरेक्टली एचटीएमएल में ही रखता है। ऐड वाली फंक्शनलिटी जो कर्ल्ड ऑपरेशन होते हैं ना वो तो कंपोनेंट टू कंपोनेंट ही बना सकते हैं उसके लिए डायरेक्टिव नहीं बनाते हम लोग टेक्स्ट बॉक्स में। अच्छा वहां पे तो तेरे कंपोनेंट कंपोनेंट हम लोग किसके लिए बनाते हैं छोटे छोटे पार्ट्स हैं उनको जब मैं एक अगर मैं एचटीएमएल बना रहा हूँ HTML बना रहा हूँ कर्ल्ड ऑपरेशन का जो हम नॉर्मल एप्लीकेशन में बनाते हैं तो उसमें HTML उसके कंपोनेंट में ही रहता है उसके लिए हम लोग एक अलग से डायरेक्टिव नहीं बनाते जनरली। अच्छा ये डायरेक्टिव लेवल पे आ गए इसलिए हम लोग ये वाला जो है बाइंड यहाँ पर कर रहे हैं। अदरवाइज फिर हम लोग कहाँ करते फिर कहाँ का कंपोनेंट फिर तो कंपोनेंट में तो एनजी क्लिक डायरेक्टली होता है कंपोनेंट में भी हम लोग कंट्रोलर डिफाइन करके वहां पे करेंगे। हाँ राइट ठीक है ना। अब मैं इसका है ना यहाँ पे बनाता हूँ कंट्रोलर इक्वल टू FNCTN अरे सवाल जो बोलता है पहले इसके पहले क्लास में सबके साथ देखता था ठीक है। अभी अब मैं करता हूँ कंट्रोल आर क्यों ऊपर से जा रहा है मेरे को यही समझ नहीं। मैंने सर अभी तक क्या किया कंट्रोलर ही तो ऐड किया व्हाट अगर तुम लोग ये मान के चलोगे ना कि ऊपर से जा रहा है तो कभी पढ़ने का मतलब ही नहीं है क्योंकि अभी डायरेक्टिव तुमने किया डायरेक्टिव के बाद मैंने भी कौन सी दो लाइन एक्स्ट्रा की मैंने क्या एक्स्ट्रा किया अभी से मैंने सर एनजी क्लिक ऐड किया और उसके बाद कंट्रोलर भी डायरेक्टिव में बताया ही था बनाया ही था हमने एक कंट्रोलर उसके बाद सर एक फंक्शन होल्ड डाल दिया बाइंड किया। तो अगर अगर आपको ये नहीं समझ रहा तो इसका मतलब है कि आपने शुरू की बिल्कुल पढ़ाई नहीं की आपको है ना बहुत ज्यादा मेहनत की जरूरत है ठीक है ना। हमने इसमें और कुछ भी काम नहीं किया हमने इसने कोई स्पेशल काम किया है क्या पूरे प्रोजेक्ट में ये वाली दो लाइन नहीं आई समझने तो हम एक काम करते हैं आप है ना इतनी प्रैक्टिस करके आओ आगे का और भी ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा क्योंकि सर मुझे वो उसका आईडी लेके आना है तो फिर मैं दिस डॉट उसको अभी आईडी लेके कैसे आना है मैं आपको आज यहाँ पे बताता हूँ लेकिन आगे का है ना काम आपको यहाँ पे तूने आईडी किया यहाँ पे बाइंड करते टाइम ये तेरा रन टाइम पे प्राइस नहीं आ रहे नहीं केवल उसमें भी सर इसमें केवल भी नेम आ रहा है वो रन टाइम पे और नेम प्राइस भी दिया ना सर तो प्राइस तो तेरा प्राइस तो मेरा हार्ड कोडेड ही दिख रहा है यार ये इसने हैजी पे नहीं रखना वो यहां पे रिप्लेस नहीं किया नहीं ये सिर्फ ओवर लेवल में है ओवर लेवल में ऊपर वाले में है हेलो ऊपर वाले ठीक है लेट इट मैं यहां पे लिख देता हूं प्रोडक्ट और इसके आगे का हम लोग नेक्स्ट वीक में देखेंगे IPROD और इतना करके आओ मैं अगर मेरे को यहाँ पे आईडी चाहिए तो मैं यहाँ पे डिबगर लग जाता हूँ और हम लोग देखते हैं कि आईडी आता है कि नहीं लेकिन है ना इतना है ना आप है ना जितना मैंने बताया है उतना प्लीज है ना 10 बार प्रोडक्ट डॉट आईडी आईडी है ना आईडी कंट्रोलर ओके अगर आगे आईडी तो वन नहीं आए तो वन तो वैसे भी हो सकता है आईडी आ रहा है आपको awesome.
ठीक है ना, तो हमने क्या किया उसके लिए, मैंने सिर्फ कुछ नहीं किया, फंक्शन के अंदर वो प्रोडक्ट का ऑब्जेक्टिव पास कर दिया, तो वहां पे उसको ऑब्जेक्ट मिल जाएगा, ऑब्जेक्ट डॉट आईडी ले लो। और डिटेल पे जाने के लिए हमको राउट लगेगा क्या अभी? अभी डिटेल के लिए तो राउटिंग जब तक नहीं होगा तब तक नहीं होगा, लेकिन अभी तो हमको इवेंट भी फायर करना है, जिसको रुकना है वो रुक के रिविजन कर सकते हैं, रिविजन नहीं करेंगे ठीक है ना। लेकिन अगर तूने अभी है ना इतना नहीं, तो तू सैटरडे नहीं है क्या यार, तो आज मुंबई जा रहा है, तो तू प्रैक्टिस कब करेगा इसकी? कल ऑफिस की छुट्टी है, नाना जी का बस एक्सपायर। तो तेरे मुंबई में रहते हैं? नहीं, नाना के मुंबई में है, क्लास में आ रहे हैं।